हेलो गाइस। यहाँ से हम अपने लेक्चर नंबर 4 को कंटिन्यू कर रहे हैं और अगेन ये लेक्चर आप लोग के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा। अभी हम लोग का सिंगल फेज इंडक्शन मोटर चल रहा था और नेक्स्ट टॉपिक है भाई आपका स्टार्टिंग मेथड एंड टाइप्स ऑफ सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। तो अभी तक जो भी हम लोगों ने सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में सीखा है उसमें हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ एक ही वाइंडिंग को कंसिडर किया हुआ था जो कि था आपका मेन वाइंडिंग। ओके, लेकिन अब क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी पढ़ लिया है तो उससे हम लोग को समझ में आ रहा है कि जो इंडक्शन मोटर है इसको आपको स्टैंड स्टील केस में, यानी जब आपका रोटर रुका हुआ है उस समय आपको कुछ ना कुछ एक्सटर्नल फोर्स देना पड़ेगा तभी जा कर के ये स्टार्ट होगा, नहीं तो फिर नहीं स्टार्ट होता। यानी इसमें सेल्फ स्टार्ट का पावर नहीं है, एक तरीके से सेल्फ स्टार्टिंग नहीं है ये मोटर। तो इसके लिए भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, अपने सिंगल फेज इंडक्शन मोटर को टू फेज मोटर में कन्वर्ट करेंगे। और टू फेज में कन्वर्ट करने का मतलब क्या है कि आपको इसके अंदर एक और वाइंडिंग ऐड करना पड़ेगा जिसको हम लोग बोलते हैं स्टार्टिंग वाइंडिंग या फिर इसी को हम लोग बोलते हैं ऑक्सिलरी वाइंडिंग। और क्योंकि हम लोगों ने पूरा पूरा डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी समझ लिया है तो हम लोग को पता है कि ये ऑक्सिलरी वाइंडिंग का जो यूज़ करना है हम लोग को सिर्फ कुछ लम्हे के लिए ही करना है, यानी स्टार्टिंग वाले कुछ लम्हे में ही यूज़ करेंगे। उसके बाद क्योंकि मोटर का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है ऑलरेडी देखा था इस पॉइंट पे, यानी ओरिजिन पे एक तरीके से टॉर्क जीरो था लेकिन बाद में आपका क्या था, एक तरीके से टॉर्क इसका बना हुआ था। ओके, तो क्योंकि ये जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग है इसको यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है, कब, जब आपका मोटर एक तरीके से रनिंग स्पीड में आ चुका है, यानी एक तरीके से चलना स्टार्ट कर दिया, तो उस केस में क्या करते हैं, इसको हम लोग डिस्कनेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका फिर ये मोटर ऑटोमेटिक अपने मेन वाइंडिंग पे ही एक तरीके से चलते रह जाता है। क्लियर। तो अभी भाई इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, हम लोग के पास एक आगे में टॉपिक है जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और उसको अगर आप समझ जाते हैं ना तो आपका ये जो स्टार्टिंग मेथड वाला टॉपिक है ये भी आपका काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे आपका कंपेयर कर दिया गया है सिंगल फेज़ और थ्री फेज़ इंडक्शन मोटर में। यहाँ पे 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हो भाई, जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है पहला लाइन। पहला लाइन को समझने के लिए या फिर कहिए जो पीछे में आपका एक टॉपिक है स्टार्टिंग मेथड या फिर कहिए ऑक्सिलरी वाइंडिंग हम लोग कैसे लगाते हैं, उसके लिए भाई हम लोग को समझना होगा सिंगल फेज़ और थ्री फेज़ सप्लाई सिस्टम। ओके, और सिंगल फेज़ थ्री फेज़ सप्लाई सिस्टम अगर आप समझ जाते हैं तो उसके बाद आप इस लाइन को भी समझ जाएंगे, इनके बीच में मेजर जो डिफरेंस होता है वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। और इधर पीछे में जो आपका ये टॉपिक है ना इसमें भी आपका एक अच्छा खासा कमांड बन जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग सप्लाई सिस्टम को स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे वी के मेहता बुक का सहारा ले रहे हैं। ऑलरेडी ये सब हम लोगों ने भाई बेसिक इलेक्ट्रिकल में बात किया हुआ है लेकिन फिर भी यहाँ पे हम लोग को पढ़ना होगा। देखिए, अगर हम लोग सप्लाई सिस्टम की बात करें तो आपका यहाँ पे भाई दो तरीके का सप्लाई सिस्टम होता है। एक आपका डीसी सिस्टम जिसके ऊपर अभी हम लोग जिक्र नहीं करेंगे, बहुत ही पुराना सिस्टम है। ओके, और डीसी सिस्टम के बाद आपका आया यहाँ पे एसी सिस्टम। और एसी सिस्टम की भी बात करें तो इसमें आपका दो तरीके का सिस्टम आ जाएगा। एक हो जाएगा आपका यहाँ पे सिंगल फेज़ और दूसरा हो जाएगा आपका यहाँ पे थ्री फेज़। लेकिन आपको पता है कि थ्री फेज़ को हम लोग ज़्यादा महत्व देते हैं। जैसे अगर हम लोग ट्रांसमिशन लाइन की बात करें, यानी पावर को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है तो वहाँ पे भी थ्री फेज़ यूज़ कर रहे हैं। अगर आपको कोई हैवी लोड एक तरीके से यूज़ करना है जैसे इंडस्ट्रियल लोड, ठीक है, फिर कहिए ट्रैक्शन लोड। ओके, ऐसा ट्रैक्शन में तो भाई जो आपका लोकोमोटिव यानी जो पैंटोग्राफ से कनेक्शन जाता है आपके लोकोमोटिव में वो सिंगल फेज होता है। लेकिन जो आपका ग्रिड होता है, रेलवे का भी अपना ग्रिड होता है, उसमें क्या होता है, हमेशा हम लोग पावर को थ्री फेज में ही एक तरीके से भेज रहे हैं। तो इंडस्ट्रियल लोड थ्री फेज या फिर कहिए इसका जो हम लोग यूज़ करेंगे ना हैवी लोड के लिए यूज़ किया जाता है। ओके, और सिंगल फेज हम लोग यूज़ करते हैं लाइट लोड के लिए। लाइट लोड कहने का मतलब जैसे अगर हम लोग घर की बात करें तो हमारे जो डोमेस्टिक लोड होता है भाई, जैसे घर में फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, टीवी हो गया, फ़ैन हो गया, सबको एक साथ चला दीजिएगा तो कितना एक तरीके से एक्टिव पावर खींच रहा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैक्सिमम डिमांड हुआ आपके घर का। तो ये आपका 5 किलोवाट के रेंज में ही रहता है। ओके, इससे ज़्यादा कभी भी नहीं बढ़ेगा। और वही अगर आप थ्री फेज़ की बात करें, थ्री फेज़ कहने का मतलब क्या है, इंडस्ट्रियल लोड, तो काफ़ी हैवी हो जाता है, समझ रहे बात को। तो सिंगल फेज़ हम लोग सिर्फ और सिर्फ लाइट लोड को चलाने के लिए यूज़ करते हैं, वही थ्री फेज़ जो है हम लोग काफ़ी हैवी लोड को चलाने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, और भी डेप्थ में क्लियर हो जाएगा ऐसा क्यों होता है, फिर कहिए थ्री फेज़ का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है, सिंगल फेज़ को हम लोग इतना लाइट लोड पे ही क्यों यूज़ करते हैं। ओके, ये सब समझने के बाद ही आप एक तरीके से कंपेयर कर पाइएगा वहाँ पे बेटर वे में।
सबसे पहले हम यहाँ पे सिंगल फेज से स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड फ्रेम बनाऊंगा यहाँ पे। सबसे पहला क्वेश्चन आता है भाई कि सिंगल फेज को हम लोग जनरेट कैसे करते हैं। मे भी आप भूल चुके होंगे, ये सब आपका बताया हुआ है। तो भाई इसको जनरेट करने के लिए सीधी सी बात है, आपका ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया, ठीक है। इसको अगर हम लोग 3D वे में दिखा दें कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे मान लेते हैं एक इस तरीके का कंडक्टर रखा हुआ है, ओके। तो इसको जब आप घुमाइएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे क्या मिलेगा आपका, क्योंकि ये जो कंडक्टर है आपका एकदम नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में है। मान लेते हैं ए है कंडक्टर नेम और ये आपका ए डैश है। तो सीधी सी बात है, अगर इसको और बेटर तरीके से समझना होगा आपको तो कुछ इस तरीके का दिखा देते हैं हम लोग, डीसी मशीन वाला डिज़ाइन, ओके। साउथ हो गया, इसको हम लोग इस तरीके से स्टेटर में दिखा देते हैं पैक करके, और बीच में मान लेते हैं एक रोटर है और इस रोटर के अंदर मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही कंडक्टर यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। ये मान लेते हैं तार डला हुआ है, क्लियर। तो समझिए भाई, आपको पता है कि इतना दूर जो होगा, क्योंकि ये 2 पोल का मशीन है, तो ये जो आपका 180 इलेक्ट्रिकल डिग्री या फिर मैकेनिकल डिग्री जो भी बोलिए, क्या होगा आपका नॉर्थ पोल का इन्फ्लुएंस है यहाँ पे, यानी इसको पॉजिटिव अगर आप मान के चल रहे हैं तो सीधी सी बात है साउथ वाला क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा, क्लियर। और इस कंडक्टर को अगर आप 360 डिग्री घुमाइएगा, यानी एक चक्कर अगर आप घुमा दीजिएगा, तो यहाँ पे जो ईएमएफ इक्वेशन बनेगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, क्योंकि इसको आप घुमा रहे हैं 360 डिग्री तो कुछ ना कुछ समय लगेगा, ओके। तो ये भी क्या है, नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में है, तो नॉर्थ को पॉजिटिव मान रखा तो यहाँ से आपका स्टार्ट होगा मैक्सिमम, ठीक है। और जब ये कंडक्टर घूम करके यहाँ पहुँचेगा, तो क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड 0, तो आपका ईएमएफ भी 0, फिर यहाँ से साउथ में आ रहा है, यानी साउथ मतलब नीचे आ जाएगा, यहाँ पे जब पहुँचेगा तो मैक्सिमम, और फिर यहाँ से जब यहाँ पहुँचेगा तो फिर से ये 0, और फिर यहाँ से फिर यहाँ क्योंकि नॉर्थ इन्फ्लुएंस में आ गया तो फिर से आपका कुछ इस तरीके का, यानी कुछ इस तरीके का आपका क्या है, एक तरीके से साइकिल बन रहा है। और वही अगर आप कंडक्टर को इनिशियल केस में यहाँ पे ना रख करके यहाँ पे रखते हैं, ठीक है, तो यहाँ कहने का मतलब क्या, मैग्नेटिक फील्ड 0 तो आपका ईएमएफ भी 0, लेकिन मान लेते हैं इसको अगर आप इस तरीके से घुमा रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं, तो ये 0 से कहाँ जा रहा है, नॉर्थ के इन्फ्लुएंस में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप इस तरीके से घुमाएंगे तो आपका क्या होगा, 0 से स्टार्ट होगा, और क्योंकि उल्टा घुमा रहे हैं यानी नॉर्थ की तरफ आ रहा है, तो नॉर्थ को अपने पॉजिटिव मान रखा तो कुछ इस तरीके का बनेगा। और जब ये घूम लेगा यहाँ से लेके यहाँ तक 180, तो फिर से 0, और फिर से साउथ में जाएगा तो ये जस्ट अपोजिट हो जाएगा, यानी कुछ इस तरीके का आपका टाइम के रिस्पेक्ट में आपका ईएमएफ एफ का ये वोल्टेज का ग्राफ बनेगा, क्लियर। इस तरीके से हम लोग सिंगल फेज एसी एक तरीके से जनरेट करते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे दिखाया गया भाई, ओके। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कनेक्शन बाहर लेने के लिए स्लिप रिंग लगा देंगे, फिर ब्रश लगा देंगे, उसके बाद फिर हम लोग बाहर निकालें। कम्यूटेटर कभी भी नहीं लगाएंगे यहाँ पे, या फिर स्प्लिट रिंग कभी भी नहीं लगाएंगे, क्योंकि वो डीसी में कन्वर्ट कर देता है, ओके। हम लोग यहाँ पे भी एसी के ऊपर बात कर रहे हैं, राइट। और वही अगर हम लोग 3 फेज़ की बात करें, 3 फेज़ कैसे जनरेट करते हैं, तो 3 फेज़ में कुछ नहीं होता है भाई, आपका यहाँ पे 3 वाइंडिंग कर दिया जाता है, ठीक है। 3 वाइंडिंग और 120 120 120 पे, ओके। इधर आपका नॉर्थ, इधर आपका साउथ, ये मान लेते हैं फर्स्ट वाइंडिंग है। अब इस वाइंडिंग को हम लोग कैसे देख रहे हैं, इधर आपका ए हो गया, इधर आपका ए डैश हो गया, ठीक है। 120 पे आप लगा दीजिए इस तरीके से, एक आपका कुछ इस तरीके से हो जाएगा और एक आपका कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो अभी ए और ए डैश क्या है, एक तरीके से नॉर्थ और साउथ के एकदम बीचों बीच है, यदि मेन मैग्नेटिक फील्ड में है, तो आपका जो ईएमएफ बनेगा कुछ इस तरीके का बनेगा, क्लियर। उसे 120 के बाद क्या होगा, ये मान लेते हैं ये बी है, ये आपका बी डैश है, तो 120 डिग्री के बाद क्या होगा यहाँ पे, मतलब ये चीज़ समझिए भाई, ये सब बताया हुआ है आपका, ठीक है। बस मैंने हिंट दिया कि कॉइल को हम लोग 120 120 पे लगा देते हैं। 120 120 पे क्यों लगा देते हैं, इसके पीछे भी रीज़न दिया था मैंने आपको, क्योंकि हम लोग को भाई आउटपुट इस तरीके का चाहिए ताकि हम लोग अपने इंडक्शन मोटर को घुमा सकें। यानी इंडक्शन मोटर सेल्फ स्टार्ट कब होता है, जब आपका एक सप्लाई सिस्टम ऐसा हो जिसमें फर्स्ट फेज़ यानी ए फेज़ या फिर बी फेज़ या फिर सी फेज़ या फिर आर वाई बी कुछ भी बोलिए, ए फेज़ क्या होना चाहिए, इसका 0 डिग्री पे होना चाहिए। यानी भाई बैलेंस फेज़ को कैसे लिखते हैं हम लोग, जैसे मान लेते हैं आर फेज़ का अगर आप वोल्टेज देख रहे हैं इंस्टेंटेनियस वोल्टेज, तो क्या हो जाएगा आपका Vm साइन ओमेगा टी प्लस 0 डिग्री। अगर आप वाई फेज़ की बात करें तो कितने पे होना चाहिए आपका Vm साइन ओमेगा टी प्लस 120 डिग्री, और वही लास्ट वाला Vm साइन ओमेगा टी माइनस 120 डिग्री, या फिर कहिए आपका 240 होता तो ऑटोमेटिक इसके बराबर हो जाएगा, ओके। तो क्या है आपका बैलेंस 3 फेज़ आउटपुट है आपके जनरेटर से मिलेगा। कब मिलेगा, जब आप तीनों कॉइल को 120 120 पे रखिएगा फिजिकल एंगल बना करके, तभी आपको ये मिलने वाला है, ओके। और ये इस तरीके का जो हम लोग सप्लाई देते हैं अपने 3 फेज़ इंडक्शन मोटर में, तो क्या होता है आपका रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड सेटअप होता है, ओके। और रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को ही सेटअप करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जनरेटर में कॉइल को 120 120 120 पे रख रहे हैं, क्लियर।
तो ये सब पे बात किया हुआ भाई। अब हम लोग आते हैं सिंगल फेज के ऊपर, ठीक है, कैसे जनरेट होता है मैंने थोड़ा सा आपको रिवाइज करवा दिया। अब हम लोग बात करेंगे सिंगल फेज के ऊपर थोड़ा सा। देखिए सिंगल फेज में भाई सबसे पहला क्वेश्चन आएगा आपका कि अगर आपका वोल्टेज कुछ इस तरीके का है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो ये आपका हाफ पॉजिटिव हाफ नेगेटिव, तो ये तो कैंसल आउट हो जाएगा अपने आप में। तो कैसे आपका एक तरीके से पावर एक तरीके से भेजा जाता है, ठीक है। जैसे अगर हमने यहाँ पे सिंपल वे में समझे, मान लेते हैं एक सर्किट है सिंगल फेज प्लस माइनस, और यहाँ पे मान लेते हैं भाई मैंने एक लोड लगा रखा, ओके। और इक्वेशन को हम लोग यहाँ पे स्टैंडर्ड बनाने के लिए यहाँ पे जो वोल्टेज है, इंस्टेंटेनियस जो वोल्टेज है मेरा, ये मान लेते हैं Vm साइन ओमेगा टी प्लस थीटा वी, ठीक है। थीटा वी इसलिए ला रहा हूँ मैं ऐसे, यहाँ पे थीटा वी इक्वल टू जीरो, जीरो मान लेंगे ना, मतलब वोल्टेज को मैंने यहाँ पे रेफरेंस ले लिया, ओके। अब सीधी सी बात है, इसके अंदर क्या होगा, यहाँ पे मान लेते हैं लोड लगा हुआ, इसके अंदर कुछ करंट बहेगा। करंट क्या होगा, करंट भी आपका इंस्टेंटेनियस होगा, राइट। तो इंस्टेंटेनियस करंट बराबर क्या हो जाएगा, आई एम साइन ओमेगा टी प्लस मान लेते हैं थीटा आई, कुछ ना कुछ करंट का भी एंगल होगा, ओके। अब ये माइनस होगा प्लस होगा, उससे हम लोग कोई लेना देना नहीं, बस मैंने यहाँ पे एंगल दिखा दिया कि इनके बीच में कुछ ना कुछ एंगल होगा। डिपेंड करता है कि यहाँ पे जो जेडल है, जेडल मतलब इम्पिडेंस दिखाया, इसका मतलब क्या, ये रेजिस्टेंस प्लस आपका रिएक्टेंस का एक तरीके से क्या होगा, कॉम्बिनेशन होगा। अभी जो रिएक्टेंस होगा ये एक्सेल भी हो सकता है, मतलब इंडक्टिव भी हो सकता है, या फिर कहिए आपका कैपेसिटिव भी हो सकता है। उस बेसिस पे प्लस माइनस आपका वो हो जाएगा, उससे हम लोग कोई लेना देना नहीं, बस समझिए। अब हम लोग यहाँ पे देखना चाहते हैं कि इस लोड के पास कितना पावर आ रहा है, क्योंकि पावर ही क्या करेगा, इसको एक तरीके से हेल्प करेगा घुमाने के लिए। एक्टिव पावर ही ना एक तरीके से किसी भी लोड को, यानी मोटर अगर आप जोड़ते हैं यहाँ पे सिंगल फेज, तो उसको घुमाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, एक्टिव पावर, ओके। तो अभी हम लोग यहाँ पे पावर की अगर बात करें, तो क्योंकि आपका वोल्टेज इंस्टेंटेनियस है, करंट इंस्टेंटेनियस है, तो पावर भी क्या मिलेगा आपको, इंस्टेंटेनियस मिलेगा। एक चीज़ और समझिए, आप बोलिएगा कि आप वोल्टेज को Vm साइन लेकर चल रहे हैं, तो करंट को तो आप यहाँ पे कोसाइन भी मान के चल सकते हैं, साइन ही क्यों लिया। तो भाई अगर आपने वोल्टेज को साइन वेव ले लिया ना, तो करंट भी आपका साइन वेव होगा, क्योंकि वोल्टेज जब मैक्सिमम, मतलब समझिए इस चीज़ को, वोल्टेज रहेगा तभी तो करंट आएगा आपका। और इसको मैंने एक काफ़ी माइक्रोस्कोपिक लेवल पे समझाया था। वोल्टेज कुछ नहीं, एक्सटर्नल फोर्स की तरह काम करता है इलेक्ट्रॉन को खींचने के लिए वैलेंस ऑर्बिट से, ओके। तो वोल्टेज अगर आप साइनसोडियल रख रहे हैं, जैसे हम लोगों ने देखा है ना यहाँ पे कि अगर आपका करंट साइनोसोडियल है तो फ्लक्स भी कैसा बनता था यहाँ पे, यानी फ्लक्स साइन, ये करंट का अगर कुछ इस तरीके का है तो फ्लक्स भी आपका कुछ इसी तरीके का बनेगा, क्योंकि करंट जीरो तो फ्लक्स जीरो, करंट मैक्सिमम तो फ्लक्स मैक्सिमम। उसी तरीके से वोल्टेज में भी होता है भाई, वोल्टेज का कुछ वैल्यू भले ही थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाएगा, लेकिन अगर आपने इसको साइन ले लिया तो करंट भी आपका साइन बनेगा यहाँ पे, क्लियर। इस चीज़ को आप माइंड में रखिएगा। तो क्योंकि वोल्टेज इंस्टेंटेनियस, करंट इंस्टेंटेनियस, तो पावर भी आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, इंस्टेंटेनियस मिलेगा। यानी क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट ऑफ इंस्टेंटेनियस वोल्टेज इनटू प्रोडक्ट ऑफ इंस्टेंटेनियस करंट। इसको अब हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं। वोल्टेज क्या है मेरा, Vm साइन ओमेगा टी प्लस थीटा वी, इनटू करंट मेरा क्या है, Im साइन ओमेगा टी प्लस थीटा, ये मेरा एक तरीके से करंट हो गया। मल्टीप्लाई कर देते हैं तो Vm Im, और इधर हो जाएगा आपका साइन ओमेगा टी प्लस थीटा वी इनटू साइन ओमेगा टी प्लस थीटा आई, ठीक है। ये मल्टीप्लाई करके हम लोगों ने दे दिया। अब हम लोग भाई यहाँ पे एक ट्रिगो प्रॉपर्टी यूज़ करना चाहते हैं। ट्रिगो प्रॉपर्टी है आपका 2 साइन ए इंटू साइन बी। इसका वैल्यू होता है भाई कॉस ए माइनस बी माइनस कॉस ए प्लस बी, ठीक है। ये आपका प्रॉपर्टी होता है। अब इसको यूज़ करने के लिए हम लोग यहाँ पे ऊपर नीचे 2 से गुना और डिवाइड करते रहें, ठीक है। 2 से गुना 2 से डिवाइड, क्लियर हुआ। तो इसको मैं इस तरीके से ना लिख करके, इसको मैं 2 से यहाँ पे डिवाइड कर देता हूँ और 2 को मैं यहाँ पे अंदर डाल देता हूँ, इसको ब्रैकेट में बंद कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। ठीक है, हो गया 2 साइन, ये पूरा पूरा ए हो जाएगा और ये पूरा पूरा साइन बी हो जाएगा, क्लियर हुआ। अब हम लोग इस पर ब्रेक कर देंगे। तो बाहर में जो है आपका 2Vm Im/2, ऐसे कैसे रहेगा। अब इसको हम लोग इस पर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस ए क्या है आपका ओमेगा टी प्लस थीटा वी, माइनस माइनस दे देंगे बी क्या है मेरा, बी मेरा ये है, और क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा माइनस ओमेगा टी माइनस थीटा आई, क्लियर हुआ। फिर माइनस है तो माइनस देंगे, कॉस ए प्लस बी, तो ए मेरा क्या है
ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस बी क्या है मेरा ओमेगा टी प्लस थीटा आई। क्लियर, ब्रैकेट हम लोग यहाँ पे बंद कर देंगे। अब देखिए तो यहाँ पे ये प्लस है ये माइनस है, कट जाएगा। क्लियर हुआ, ये ओमेगा टी प्लस ये भी ओमेगा टी प्लस, यानी दो जुड़ जाएगा, 2 ओमेगा टी हो जाएगा यहाँ पे। तो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे न्यू पेज पे लिखें तो ये हो जाएगा आपका इंस्टेंटेनियस पावर इक्वल टू वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, अंदर में आ जाएगा कॉस ओमेगा टी तो ख़त्म हो गया, यानी थीटा वी प्लस थीटा वी माइनस माइनस थीटा आई। ठीक है, तो माइनस रहेगा। क्लियर हुआ, फिर माइनस है माइनस दे देंगे, यहाँ पे हो जाएगा कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई। ठीक है, ये आ गया मेरा। अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए भाई, ये जो दो है, ये दो बाहर मैंने दो तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ना सब में, समझिए। इसको और थोड़ा रीअरेंज करके लिख देता हूँ। इंस्टेंटेनियस पावर इक्वल टू क्या हो जाएगा वी एम आई एम कॉस थीटा वी माइनस थीटा आई डिवाइडेड बाई 2, क्योंकि ये दो अंदर में ब्रैकेट माइनस कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई डिवाइडेड बाई 2। ये आ गया आपका इंस्टेंटेनियस पावर। अब आप एक चीज़ समझिए, थीटा वी क्या था, वोल्टेज का जो भी एंगल होगा। ठीक है, वोल्टेज कितने से एंगल, देखिए भाई वहाँ पे स्पेस नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पे साफ तरीके से लिख दिया है। तो जब भी आपका इंस्टेंटेनियस पावर आया है, इसका दो पार्ट हैं, एक तो ये वाला पोर्शन हो गया और दूसरा आपका ये वाला पोर्शन है। तो अभी जैसे अगर हम लोग यहाँ पे देखें, ये क्या है थीटा वी है, ठीक है, और ये आपका थीटा, ये कहने का मतलब वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल है ये एक तरीके से। ओके, तो थीटा वी मतलब वोल्टेज कितना एंगल पे है, करंट कितना एंगल पे है, तो दोनों को अगर आप माइनस कीजिएगा तो ये कौन सा एंगल मिलेगा, द एंगल बिटवीन वोल्टेज एंड करंट। ये क्या कहलाता है आपका पावर फैक्टर कहलाता है कि नहीं, या फिर कहिए आपका ये एक तरीके से फाई से रिप्लेस करते हैं कि नहीं। जैसे भाई थीटा वी मान लेते हैं 0 डिग्री पे है और करंट जो है मान लेते हैं 90 डिग्री पे। ठीक है, तो दोनों को माइनस करने के बाद क्या होगा, फाई का वैल्यू कितना आएगा 90, समझ रहे बात को। तो ये कुछ नहीं आपका समझिए पावर फैक्टर बन जाता है, यानी इसको अगर हम लोग यहाँ पे और बेटर तरीके से रिप्लेस करें तो ये हो जाएगा आपका वी एम आई एम बाई 2, ये हो जाएगा आपका थीटा वी माइनस थीटा आई का मतलब क्या कॉस फाई। ओके, और माइनस ये हो जाएगा आपका वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, और ये हो जाएगा आपका कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई, वैसे का वैसे ही रहेगा। ओके, या फिर इसी को लेके चल सकते हैं, बस मैंने आपको बताया कि इसका क्या मतलब होता है, पावर फैक्टर एक तरीके से बन जाता है। तो समझिए वी एम मैक्सिमम वैल्यू होगा कुछ 10, 5, 15 कुछ भी, आई एम इसका भी कुछ मैक्सिमम वैल्यू होगा 2 एम्पियर 3 एम्पियर कुछ भी, डिवाइडेड बाई 2 कॉस और फाई का वैल्यू कुछ होगा। तो मतलब ये पूरा पूरा क्या होगा, जब आप कैल्शियम में पुट कीजिएगा एक पर्टिकुलर सर्किट के लिए तो आपको एक हमेशा कांस्टेंट वैल्यू देगा भाई। ठीक है, यानी ये जो पहला पार्ट है ये क्या है आपका कांस्टेंट है। ओके, लेकिन वही जो इसका सेकंड पार्ट आया है यहाँ पे माइनस, ये जो आपका सेकंड वाला पोर्शन आया है इंस्टेंटेनियस पावर में, यहाँ पे देख रहे हैं कि ये कॉस लग चुका है और 2 ओमेगा टी लग चुका है। ओमेगा टी का मतलब क्या होता है, फ्रीक्वेंसी को बताता है, ऑसिलेशन को बताता है एक तरीके से। तो अभी थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पे इसको साइड में लिखूँ, यहाँ पे नीचे ला करके, ये आपका वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2 कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई, ये है आपका। ठीक है, सेकेंड पोर्शन। तो अभी अगर हम लोग थोड़ा सा अगर हम लोग अपने इंस्टेंटेनियस वोल्टेज की बात करें या फिर कहिए इंस्टेंटेनियस करंट की बात करें तो क्या था आपका, ये क्या लिया था आपने, वी एम साइन ओमेगा टी प्लस थीटा वी, और करंट मेरा क्या था यहाँ पे इंस्टेंटेनियस आई एम साइन ओमेगा टी प्लस थीटा आई। अब देख रहे हैं यहाँ पे ओमेगा टी है, समझ रहे बात को। ओमेगा टी कहने का मतलब क्या, अगर इसका फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्स होगा, मान लेते मैं यहाँ पे सिर्फ वोल्टेज को दिखा रहा हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके का। तो ये जो इंस्टेंटेनियस पावर में जो सेकंड वाला पोर्शन है ना, ये वाला, ठीक है, ये देख रहे हैं 2 ओमेगा टी है, मतलब उसका फ्रीक्वेंसी क्या है इसका, या फिर कहिए इसका क्या है, डबल है, समझ रहे बात को। मतलब डबल ऑसिलेशन से ये ऑसिलेट करेगा। मतलब ये अगर इतने दूरी में, यानी ये जो इसका टाइम पीरियड है ना, सॉरी ये वेवलेंथ जो है, इतने दूरी में अगर ये एक साइकिल बना रहा है तो ये जो पोर्शन है पावर का, इंस्टेंटेनियस पावर क्या करेगा, 2 साइकिल बना लेगा अपना, समझ रहे, डबल फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है। एक चीज़ और समझिए आप,
या फिर इसको छोड़ देते हैं, कोई मतलब नहीं बनता उसको समझने का। यहाँ पे बस समझिए जो इंस्टेंटेनियस पावर होता है भाई सिंगल सर्किट का, सिंगल फेज सप्लाई सिस्टम का, उसमें क्या होता है, कांस्टेंट वैल्यू होता है और एक आपका क्या है, ऑसिलेशन होता है। लेकिन ऑसिलेशन क्या होता है, जब का वोल्टेज और करंट है उससे क्या होता है, हमेशा डबल रहता है वो, ठीक है। ऑसिलेशन यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अभी अगर हम लोग ये दोनों पावर को ग्राफ पे रिप्रेजेंट करके देखें तो ये मान लेते हैं आपका टाइम है और ये मान लेते हैं आपका इंस्टेंटेनियस पावर। क्लियर। तो इसमें क्या है, एक आपका कांस्टेंट वैल्यू है पावर का, तो ये मान लेते हैं आपका कुछ मैग्नीट्यूड होगा ना, ऐसा कुछ कैल्शियम में वैल्यू पुट किया तो कुछ मैग्नीट्यूड आएगा, ठीक है। तो उस बेसिस पे मान लेते हैं आपका कांस्टेंट है, ठीक है, स्टडी स्टेट है ये आपका। लेकिन ये जो पोर्शन है ये आपका क्या है, डबल फ्रिक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। और क्योंकि आगे में आपका कोसाइन लगा हुआ है, तो कोसाइन कहने का मतलब इसको हम लोग कुछ इस तरीके से दिखाते हैं, मान लेते हैं। अब इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा वो डिपेंड करेगा, ठीक है, कि वी एम आई एम ये सब का क्या एक तरीके से वैल्यू कुछ इस तरीके का, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि जो आपका सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है, इसको अगर आप सिंगल फेज सप्लाई से जोड़ते हैं तो इस मोटर के अंदर जो पावर फ्लो हो रहा है, यानी जो पावर आप दे रहे हैं कैसा जा रहा है उसमें, एक तो स्टेडी स्टेट है, तो ये जो स्टेडी स्टेट पावर है ये हमेशा क्या करेगा, कांस्टेंट टॉर्क एक तरीके से प्रोवाइड करेगा आपके इंडक्शन मोटर में। लेकिन साथ ही साथ इसमें एक और पोर्शन है इंस्टेंटेनियस पावर का, जो कि आपका क्या है, डबल फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है। और ऑसिलेशन होने का मतलब क्या है भाई, आप सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में ये पावर को एक तरीके से ब्रेक करके देखिए, ठीक है। एक बार इसको आप लेके चलिए, ठीक है। स्टेडी स्टेट वाला जो जो आपका कांस्टेंट पावर है ये हमेशा क्या देगा, आपको काफ़ी स्मूथ टॉर्क प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये जो टॉर्क मिलेगा इस पावर के कारण ये काफ़ी स्मूथ होगा, ठीक है, क्योंकि ये कांस्टेंट पावर है। लेकिन जो टॉर्क मिलेगा इस वाले पावर के कारण, जो कि आपका यहाँ पे फ्लैक्चुएट कर रहा है बार बार डबल फ्रिक्वेंसी से, इसके चलते पावर क्या मिलेगा, कभी ज़्यादा, कभी कम, कभी जीरो, फिर कभी उल्टा, कभी समझ रहे बात को, मतलब ये एक तरीके से मोटर को कभी भी स्मूथ रन नहीं करने देता है, ठीक है। इसीलिए जो आपका सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है वो काफ़ी नॉइजी होता है, उसका नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू थ्री फेज। अभी थ्री फेज पे बात करेंगे तो आपको क्लियर हो जाए, क्योंकि थ्री फेज में जो आपका पावर मिलता है ना वो काफ़ी कांस्टेंट रहता है, मतलब उसमें कभी भी ऐसा इस तरीके का फ्लैक्चुएशन नहीं आता है, ओके, वो हमेशा स्टेडी स्टेट रहेगा। तो सिंगल फेज में एक चीज़ समझिए कि क्यों आपका नॉइज़ रहता है, उसमें नॉइज़ी क्यों रहता है, ओके, क्योंकि यहाँ पे आपका डबल ऑसिलेशन से ये क्या है, पावर एक तरीके से इस तरीके से वैरी कर रहा है। लेकिन अब क्योंकि एक ये दोनों पावर जा रहा है ना सिंगल फेज इंडक्शन मोटर के अंदर, तो इन दोनों पावर को अगर आप देखना चाहते हैं एक साथ में, ठीक है, तो इसका क्या लेना पड़ेगा, मेरे को एवरेज लेना पड़ेगा। अभी हम लोगों ने इस पावर को कैसे देखा है, एक बार इसका असर देखा तो इसके चलते हम लोग को टॉर्क एक तरीके से क्या मिलेगा, स्मूथ नहीं मिल रहा है, काफ़ी कभी ज़्यादा, कभी कम, कभी उल्टा, समझे बात को। और कभी इसको जब हम लोग देखा कांस्टेंट के चलते तो इसके चलते हम लोग स्टडी। अब हम लोग दोनों को एक साथ देखना चाहते हैं, तो दोनों को एक साथ देखना मतलब क्या है, हम लोग को यहाँ पे एवरेज लेना पड़ेगा, ओके। और एवरेज लेने का मतलब क्या, एवरेज कैसे लेते हैं हम लोग भाई, हम लोग एक साइकिल एवरेज लेंगे, ठीक है। एक साइकिल का एवरेज लेने का मतलब क्या है, देखिए थोड़ा सा हम लोग बुक पे एक तरीके से फॉलो करते हैं। बुक में ऐसे रजिस्टिव लोड के लिए निकाला गया है, तो बुक में आपका यह है ना वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, और क्योंकि रजिस्टिव लोड है तो कॉस फाई का वैल्यू क्या हो जाता है, यूनिटी हो जाता है, इसलिए यहाँ पे कॉस फाई लिखा नहीं। लेकिन अपने केस में जब आप यहाँ पे देखिएगा ये कॉस फाई बन जाएगा ना, समझ रहे बात को, ये कॉस फाई आ जाएगा। और ये आपका वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2 कॉस 2 ओमेगा टी, और ये थीटा भी थीटा ही तो लिया नहीं, क्योंकि यहाँ पे कोई आपका वो नहीं है, क्या बोलते हैं, एंगल नहीं बन रहा है, ये इस सर्किट पे निकाला गया। यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार, ये प्योर रेजिस्टिव वोल्टेज और करंट क्या है, फेज में आपका, ओके। और यहाँ पे दोनों का ग्राफ दिखाया गया है, ओके। तो ये देखिए यही चीज़ दिखाया गया कि एक क्या है इसमें स्टेडी स्टेट पावर है और दूसरा पावर क्या है ये वाला, ओके। अब इनका क्या करेंगे, हम लोग एवरेज निकालेंगे। इसका जब आप एवरेज निकालिएगा यहाँ पे, इस लाइन को भी पढ़ लीजिएगा, ये आपका कांस्टेंट वैल्यू है वी एम आई एम बाई 2, यानी ये वाला, और आगे ये वाला जो पोर्शन है क्या है, फ्लैक्चुएटिंग पार्ट है, ठीक है। तो एवरेज निकाले एक साइकिल के लिए, अगर हम लोग यहाँ पे एवरेज निकालते हैं, एवरेज पावर ओवर अ कंप्लीट साइकिल, तो एवरेज कैसे निकालते हैं भाई, अगर आपने मैथ्स में पढ़ा होता है एवरेज इक्वल टू क्या होता है, ऊपर में टोटल सम यानी जोड़ा जाता है, ठीक है, यानी ऐड किया जाता है, क्लियर, डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ, मतलब जो आपका टोटल नंबर ऑफ सम है उस, मतलब भाई जैसे अगर कोई क्लास है, ठीक है, तो क्लास में आपका जैसे एज है 10 बच्चों का एज है, किसी का 15 साल, किसी का 16 साल, तो ऊपर में क्या करेंगे, सबको जोड़ देंगे और नीचे में क्या करते हैं, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक साइकिल निकाले तो क्या करना, 2 पाई से डिवाइड करना पड़ेगा। एक साइकिल का क्या होता है आपका ओवरऑल
टू पाई होगा ना, यहाँ से लेके एक पाई, यहाँ से लेके दूसरा पाई, तो टू पाई। और इंटीग्रेशन का मतलब क्या है कि हम लोग जोड़ रहे हैं एक तरीके से, 0 से 2 पाई लिमिट पूरा मतलब जोड़ रहे हैं एक तरीके, ठीक है। तो ये हो गया आपका कांस्टेंट वाला, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन प्लस ये आपका अगेन इसका जब एवरेज निकालिएगा 1/2 पाई, और इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा 0 से 2 पाई, ठीक है, ये वाला वैल्यू, ठीक है। अब क्योंकि देखिए ये आपका कोसाइन है भाई, ठीक है, तो कोसाइन का डबल फ्रीक्वेंसी जब इसका निकालिएगा एवरेज, तो ये हमेशा क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि हाफ नेगेटिव हाफ पॉजिटिव, ठीक है, कैंसिल आउट हो जाता है। कोसाइन का आप एवरेज निकालिए, फिर साइनोसोइडल का निकालिए, हमेशा जीरो मिलेगा, ठीक है। तो इस पूरे टर्म का क्या हो गया, यहाँ पे जीरो आ गया एवरेज, ठीक है, लेकिन इसका कभी भी जीरो नहीं होगा। ओके, तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, पावर कंज्यूम्ड, या फिर कहिए एवरेज पावर क्या मिलेगा, ये हो जाएगा, ये नीचे में 2 है ना, तो हम लोग √2 × √2 लिख सकते हैं, तो Vm/√2 क्या हो जाएगा आपका, ये आरएमएस वैल्यू हो जाएगा वोल्टेज का, और ये हो जाएगा आरएमएस वैल्यू हो जाएगा करंट का, ठीक है। तो वही हो गया आपका यहाँ से पावर इक्वल टू VI। और क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे पावर फैक्टर भी एक तरीके से लिया हो ना अपने कैलकुलेशन में, ठीक है, तो ये cos⁵ भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे आकर के लग जाएगा, ठीक है। यहाँ पे cos⁵ भी आपको लिखना पड़ेगा, क्लियर, क्योंकि ये प्योर रेजिस्टिव के लिए निकाला गया, इसलिए यहाँ पे cos⁵ नहीं, क्योंकि cos⁵ का वैल्यू क्या हो जाएगा, यूनिटी हो जाएगा। तो हम लोग को इससे कोई मतलब नहीं, बस हम लोग को इससे मतलब था भाई कि जो आपका इंस्टेंटेनियस पावर होता है सिंगल फेज का, सिंगल फेज सप्लाई सिस्टम का, उसमें क्या होता है, एक कांस्टेंट वैल्यू और एक आपका फ्लैक्चुएट। लेकिन इनका जब आप एवरेज लेंगे, क्योंकि मोटर में जो आपका पावर जा रहा है, दोनों को एवरेज लेकर के जा रहा है ना, तो ओवरऑल जो एवरेज लेंगे आपको हमेशा क्या मिलेगा, एक कांस्टेंट पावर ही मिलेगा। लेकिन जब इसको ब्रेक करके देख रहे हैं, तो ब्रेक करने के बाद अब देख रहे हैं कि इसमें एक ऐसा मतलब पावर है जो फ्लैक्चुएट कर रहा हो। यही फ्लैक्चुएशन क्या करता है, मोटर को कभी भी स्मूथ नहीं चलने देता, वो नॉइज़ एक तरीके से नॉइज़ी बना देता है उसको, ठीक है, इसलिए घन घन ऐसे आवाज़ करेगा वो आपका। देखिए अब हम लोग थोड़ा सा 3 फेज़ के ऊपर बात करते हैं। सिंगल फेज़ अगर आपको समझ में आ गया होगा तो 3 फेज़ आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा। 3 फेज़ में कुछ नहीं भाई, सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं आर फेज़ के ऊपर बात कर रहे हैं, या फिर ए फेज़ के ऊपर बात कर रहे हैं। तो ए फेज़ में आपका क्या हो जाएगा, मान लेते हैं जो वोल्टेज है, इंस्टेंटेनियस वोल्टेज मान के चलते हैं यहाँ पे, जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज क्या हो जाएगा, Vm sin ωt प्लस मान लेते हैं यहाँ पे थीटा भी लेते हैं, फिर यहाँ पे 0 डिग्री लिखा जाता है, लेकिन हम लोग यहाँ पे स्टैंडर्ड इक्वेशन बना रहे हैं। जो करंट होगा इसके चलते क्या हो जाएगा, Im sin ωt प्लस थीटा आई। ओके, अब ये एक फेज के चलते हैं, ठीक है। वाई फेज या फिर बी फेज के लिए देखें तो क्या हो जाएगा, जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज होगा, जो वोल्टेज मिलेगा वो किस पे मिलेगा बताइए, ये हो जाएगा आपका Vm sin ωt प्लस थीटा वी प्लस यहाँ पे 120 रखना पड़ेगा, क्योंकि 120 के बाद आएगा आपका। अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो उसको प्लस ले लेंगे, क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो माइनस ले लेंगे, मतलब 120 का यहाँ पे फेज शिफ्ट आ जाएगा आपका, क्लियर। जो करंट आएगा, मान लेते हैं रेसिस्टिव लोड ही लेके चल रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंस्टेंटेनियस करंट Im sin ωt प्लस थीटा आई प्लस 120, क्योंकि वोल्टेज के साथ में रहेगा ना ये। ओके, इसको और भी बेटर तरीके से समझा दूँ थोड़ा डायग्राम से, भी आप समझिए। आर वाई ये हो गया आर वाई, और ये बी फेज़ का, बी फेज़ कहने का मतलब सी फेज़ भी कह सकते हैं, ए बी सी भी लेके चल रहे हैं, आर वाई बी जो मान के चलना वो मान के चल सकते हैं। क्या हो जाएगा, इंस्टेंटेनियस वोल्ट यहाँ पे Vm sin ωt प्लस थीटा वी, और ये क्या हो जाएगा माइनस 120। ओके, और ये हो जाए आपका इंस्टेंटेनियस करंट Im sin ωt प्लस थीटा आई माइनस 120, क्लियर। तो आपका ए फेज़ का वोल्टेज करंट, बी फेज़ का, और ये सी फेज़ का। अब ये कैसे आया, ऐसे क्यों लिखा आपने, इसको समझिए। आपका जो तीनों कॉइल है, जो आपका 3 फेज एसी जनरेटर है, ये कुछ इस तरीके का है भाई, ठीक है। और इसको अगर आप 0 मान के चल रहे हैं तो ये वाला कितने पे आएगा, कितने डिग्री घुमाने के बाद ये वाला आपका मेन मैग्नेटिक फील्ड में आएगा 120, समझ रहे बात को, इसको फिर 120 और फिर 120, ठीक है। तो इसमें आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, और ये सब पे हम लोग ऑलरेडी बात किया हुआ है। ओके, तो अभी हम लोग को क्या करना होगा, इसका पावर निकालना तीनों फेज़ का। तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे, सबसे पहले एक फेज़ का निकालते हैं, ठीक है। एक फेज़ का अभी जस्ट हम लोगों ने कैलकुलेट किया है, ठीक है, इस पर हम लोगों ने निकाला है ना भाई। इंस्टेंटेनियस जब वोल्टेज और करंट को मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग को एक फेज़ के चलते क्या मिलेगा, इंस्टेंटेनियस पावर मिलेगा। तो इंस्टेंटेनियस पावर अभी जस्ट हम लोगों ने कैलकुलेट किया है, ठीक है। इसका भी जस्ट कैलकुलेट किया ना मल्टीप्लाई करके, कितना है आपका, इसको अगर हम लोग न्यू पेज पे लिखें, देखिए ये आपका इंस्टेंटेनियस पावर है किसका, आर फेज़ के चलते, क्या आएगा आपका
वी एम आई एम बाई टू, यहाँ पे कॉस थीटा वी माइनस थीटा आई माइनस वी एम आई एम बाई टू कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई। या अभी भाई वही चीज़ ना, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, यही चीज़ आएगा आपका। ठीक है, ये आपका हो गया आर फेज़ का। अब हम लोग निकालते हैं इंस्टेंटेनियस पावर किसका, वाई फेज़ के लिए। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा सॉल्व करवा देता हूँ। तो यहाँ पे वोल्टेज क्या है, यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए ना, वी एम हो जाएगा, आई एम हो जाएगा, और यहाँ पे साइन ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस 120 इंटू एक और हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि वी एम आई एम आगे मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो जाएगा आपका आई एम साइन ओमेगा टी प्लस थीटा आई प्लस 120। क्लियर। अब यहाँ पे भी वही चीज़ है, 2 से मल्टीप्लाई 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये जो पोर्शन होगा आपका क्या हो जाएगा, साइन ए, मतलब 2 साइन ए इंटू साइन बी पे टूट जाएगा। ओके, तो इसको अगर आप तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वी एम आई एम बाई टू वैसे का वैसे ही रहेगा, अंदर में हो जाएगा कॉस ए प्लस बी। तो ए तो आपका ये पूरा पूरा ए माइनस बी होता है स्टार्टिंग में। ठीक है, तो ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस 120 ये आपका ए था। ठीक है, बी लिखना है यानी माइनस, ये अंदर का साइन पूरा पूरा चेंज हो जाएगा, यानी ओमेगा टी माइनस थीटा आई माइनस 120। ओके, और फिर यहाँ पे माइनस, फिर कॉस ए प्लस बी, तो ये आपका ए है और ये आपका बी है, तो सबको जोड़ देंगे तो ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस 120 प्लस ओमेगा टी प्लस थीटा आई प्लस 120। क्लियर, ब्रैकेट बंद। यहाँ पे देखिए ये प्लस है ये माइनस है, कट जाएगा, ये प्लस है ये माइनस है, कट जाएगा, तो ऊपर में क्या बचेगा आपका वी एम आई एम बाई टू, ये हो जाएगा कॉस, यहाँ पे क्या बचा थीटा वी माइनस थीटा आई। ठीक है, ये थीटा वी माइनस थीटा आई सिर्फ बचा, फिर माइनस यहाँ पे देखिए ओमेगा टी दोनों जुड़ जाएगा, कॉस 2 ओमेगा टी, और ये आपका 120 ये दोनों जुड़ जाएगा यानी 240 हो जाएगा। ठीक है, प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई प्लस 240। क्लियर हुआ, ये आ गया आपका किसका, वाई फेज का इंस्टेंटेनियस पावर, जहाँ पे ये जो पावर है ये आपका क्या है, कांस्टेंट पावर है, और ये जो आपका पावर है क्या है, ये डबल फ्रिक्वेंसी से ऑसिलेट कर रहा है। ओके, और एक चीज़ समझिए, ये जो प्लस 240 आपने लिखा हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब क्या है, अगर हम लोग एक्सेस पे देखें इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, प्लस 240 को, प्लस का मतलब क्या है कि आप एंटी क्लॉकवाइज, प्लस लगा होता है एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है। ठीक है, फेजर अलजेब्रा में एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लिया जाता है, इसका मतलब क्या, यहाँ से लेके यहाँ तक चले 90 डिग्री कवर हुआ, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक चले आप एंटी क्लॉकवाइज में, फिर 90 डिग्री कवर हुआ, 90 कितना हो गया 180 में और कितना जोड़ेंगे कि 240 पे पहुँचेंगे, यानी 60 डिग्री और जोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ से लेके यहाँ तक मान लेते 60 डिग्री है। ठीक है, तो ये आपका क्या है, यहाँ से जब चल रहा है ये पूरा पूरा क्या हो गया आपका प्लस 240 डिग्री हुआ। ठीक है, लेकिन भाई हम लोग इसको इधर से भी तो देख सकते हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन से भी तो देख सकते हैं हम लोग। ठीक है, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन से अगर आप देखेंगे इधर से तो ये तो इतना 90 है, और ये आपको पता है पूरा क्वाड्रेंट 90 का होता है। ठीक है, जिसमें से 60 डिग्री तो आपने इधर से ले लिया, तो इधर वाला ये कितना बचा आपका, ये वाला रिमेनिंग पोर्शन 90, यानी इधर से जा पाएंगे तो ये 90 और ये आपका 30, यानी 90 प्लस 30 कितना हो जाएगा 120। लेकिन आप क्योंकि क्लॉकवाइज डायरेक्शन से देख रहे हैं तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन को क्या करते हैं, इसको हम लोग नेगेटिव में लेके चलते हैं, यानी प्लस 240 को क्या लिख सकते हैं, माइनस 120 लिखा जा सकता है। क्लियर हुआ, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो ओवरऑल जो आपका यहाँ पे पावर आया वाई फेज़ का जो इंस्टेंटेनियस पावर है ये आ गया भाई वी एम आई एम बाई टू कॉस थीटा वी माइनस थीटा आई माइनस कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई माइनस 120। ठीक है, ये आ गया। अब हम लोग आते हैं लास्ट फेज़ का कैलकुलेट करते हैं। तो लास्ट फेज़ का निकालने के लिए यहाँ पे देखते हैं, ये सी फेज़ मैं लिख देता हूँ। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका वी एम आई एम मल्टीप्लाई हो गया साइन, यहाँ पे ये हो जाएगा ओमेगा टी प्लस थीटा वी माइनस 120 इंटू साइन ओमेगा टी प्लस थीटा आई माइनस 120। ओके, अब इसको वही कर लीजिए, यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई 2 से भागा दे दीजिए। ओके, अगेन टूट जाएगा, तो अगेन ये हो जाएगा वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, ये हो जाएगा आपका अंदर में कॉस ए यानी ओमेगा टी
प्लस थीटा वी माइनस 120, और ये पूरा माइनस यानी अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, माइनस ओमेगा टी माइनस थीटा आई, माइनस माइनस प्लस 120 हो जाएगा, फिर माइनस कॉस जुड़ जाएगा, यहाँ पे तो डायरेक्ट लिख देता हूँ, 2 ओमेगा टी हो जाएगा आपका ये, प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई, और ये माइनस माइनस कितना हो जाएगा, जुड़ करके माइनस 240 हो जाएगा। ठीक है, तो ये कट जाएगा यहाँ पे, और ये माइनस 120 और ये आपका प्लस 120 ये भी कट जाएगा, तो आपका क्या बचेगा यहाँ पे, वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, यहाँ पे हो जाएगा आपका कॉस थीटा वी माइनस थीटा आई, माइनस ये हो जाएगा कॉस 2 ओमेगा टी प्लस थीटा वी प्लस थीटा आई, प्लस यहाँ पे सॉरी माइनस 240 है ना, माइनस 240 कहने का मतलब क्या, माइनस लगा मतलब क्या, आपको एंटी क्लॉकवाइज चलना है, एंटी क्लॉकवाइज कहने का मतलब सॉरी क्लॉकवाइज चलना है, इधर से 90 ये 180 और फिर इसमें 60 जोड़ देंगे, तो ये जो पोर्शन आया इसको हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पे माइनस 240, लेकिन इसको हम लोग क्लॉकवाइज भी तो देख सकते हैं, तो इधर से जब चलेंगे तो ये हो गया 90, फिर क्योंकि ये 60 डिग्री ले रखा है तो इधर से क्या बचेगा, 30 डिग्री बचेगा, तो 90 प्लस यानी माइनस 240 को क्या लिख सकते हैं हम लोग, ये 90 और ये प्लस आपका 30 कितना हो गया 120, यानी 120 यानी इसको प्लस करके लिख सकते हैं, माइनस 240 हम लोग क्या कर सकते हैं, प्लस 120 लिख सकते हैं भाई। ओके, तो ये तीनों फेज का आ गया हम लोग को। अब हम लोग क्या करेंगे, तीनों को जोड़ देंगे, क्योंकि ये जो तीनों फेज का पावर है ये एक साथ जा रहा है ना। सर्किट कैसा होता है आपका 3 फेज का, कुछ इस तरीके का। ठीक है, ये तीनों फेज जा रहा है आपको मोटर में, तो यहाँ से एक पावर जा रहा है, यहाँ से पावर जा रहा है, यहाँ से पावर जा रहा है, तो टोटल पावर क्या होता है, हमेशा पावर टोटल पावर निकालते क्या इसको जोड़ा जाता है भाई। ठीक है, तो सारे पावर को हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे जोड़ेंगे। तो यहाँ पे भाई मैंने आपके लिए किया हुआ है ऑलरेडी। ठीक है, क्योंकि बार बार लिखना वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो जब आप जोड़ेंगे सबको, देखिए ये आपका ए फेज का पावर था वी एम डिवाइडेड बाई 2। देखिए यहाँ पे ये जो था वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, ये क्या था, आर फेज में भी था, वाई फेज में भी था, बी फेज में भी था, इसको हम लोगों ने बाहर कॉमन ले लिया। ठीक है, उसके बाद ये आपका क्या है, ए फेज का, ठीक है, प्लस प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है, प्लस ये आपका बी फेज का आ गया। ठीक है, ये आपका सब में कॉमन था, थीटा बी माइनस थीटा आई, थीटा बी माइनस थीटा आई। ठीक है, ऐसा सब में था। ठीक है, ये आपका क्या हो गया, मतलब ये ऊपर वाला ए फेज हो गया, ये बी फेज का पावर हो गया, ये सी फेज का पावर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे देख रहे ए फेज में ये आपका है, बी फेज में भी आपका ये है, और सी फेज में भी आपका ये, इसके आगे भी प्लस छुपा है, इसके आगे भी प्लस छुपा हुआ है, इसके आगे भी यहाँ पे प्लस छुपा हुआ है। क्लियर हुआ, तो ये सब जुड़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, वी एम आई एम बाई 2, ये ऐसे कैसे ही रहेगा, ये तीनों को जोड़िए तो क्या हो जाएगा 3, यानी 3 कॉस थीटा बी माइनस थीटा। तो 3 को मैंने क्या कर रखा है, सीधे सीधे आगे ले रखा है। ठीक है, समझ गए बात को। और ये चीज़ आपको पता होना चाहिए भाई, ये क्या है 0 डिग्री पे है, ये 120 डिग्री पे है, माइनस 120 डिग्री पे है। तो अगर आप 3 फेज देखेंगे, ठीक है, ये जो आपका 3 फेज सिस्टम बना, तो किसी भी इंस्टेंट पे अगर आप इस इंस्टेंट पे देखेंगे ना, ठीक है, तो यहाँ पे ए फेज पॉजिटिव है और ये बाकी क्या है यहाँ पे नेगेटिव है, तो इन सबको एक इंस्टेंट पे इस इंस्टेंट पे जोड़िएगा ना, तो सबका क्या होता है, रिजल्ट 0 होता है। ओके, यानी ये 0 पे है, ये आपका 120 पे माइनस 120 पे, तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, जब आप जोड़िएगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा, कट जाता है, ये ओवरऑल कैंसिल आउट हो जाएगा, नहीं इसका खत्म हो जाता है, 0 हो जाएगा ओवरऑल। ठीक है, तो बचा क्या है इसमें से, वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2, और ये सब ए बी प्लस में है, ए बी प्लस में, ए बी प्लस में, सब जुड़ कर क्या हो जाएगा 3 वी एम आई एम डिवाइडेड बाई 2। और ये क्या है, कॉस थीटा बी माइनस थीटा आई, मतलब ये क्या है एक तरीके से फाई। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सीधे सीधे क्या हो जाएगा, कॉस फाई, यानी क्या है एक तरीके से ओवरऑल कांस्टेंट वैल्यू है। यानी 3 फेज सिस्टम में आपका कोई भी यहाँ पे ऑसिलेशन टर्म नहीं आता है पावर में। ओके, जब भी मिलेगा आपको ये क्या मिलता है, कांस्टेंट मिलता है। इसलिए क्योंकि कांस्टेंट मिला था यहाँ पे आपको एवरेज निकालने कोई मतलब नहीं है, यानी आपका यहाँ पे जो टॉर्क होगा ये क्या होगा, पूरा पूरा स्मूथ होगा। टॉर्क ही एक तरीके से स्मूथ है, क्योंकि पावर आपका स्मूथ है, तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, आपका मोटर का जो नॉइज़ होगा वो काफ़ी मतलब वो हो जाएगा, कम हो जाएगा भाई, एज़ कम्पेयर टू सिंगल फेज़ के मुकाबले। तो आई होप कि ये चीज़ समझ में आया होगा, इस चीज़ को आप पकड़िए। ठीक है, पूरा पूरा मैंने आपको बच्चे की तरह समझा दी यहाँ पे लिख लिख के। ओके, तो नोट्स बनाइएगा, तब आपको ये पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा। ऐसे लेक्चर वॉच कर रहे हैं क्योंकि पूरा पूरा कैलकुलेशन है, तो समझ में नहीं आएगा। देखिए, इतना तक समझने के बाद भाई अब हम लोग यहाँ पे दोनों को एक तरीके से कंपेयर करेंगे। सबसे पहला लाइन देखिए क्या बोलता है कि अगर आपके पास एक सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है और एक मान लेते हैं 3 फेज इंडक्शन मोटर है,
और यहाँ पे एक चीज़ मेंशन किया गया, सेम साइज़ कहने का मतलब है डायमेंशन की बात हो रही है यहाँ पर। डायमेंशन कहने का मतलब क्या कि अगर आपके पास कोई इंडक्शन मोटर है सिंगल फेज, तो इसका जो स्टेटर होगा भाई, इसका कुछ ना कुछ डायमीटर होगा ना, समझ रहे बात को। तो सेम डायमीटर सेम थिकनेस का आपका क्या है, 3 फेज इंडक्शन मोटर, मतलब डायमेंशन में सब चीज़ जगह सेम है। ओके, तो अभी आप देख रहे हैं कि इसमें जो आप सिंगल फेज सप्लाई दे रहे हैं, तो सिंगल फेज सप्लाई में क्या था, एक तो आपका कांस्टेंट पावर था, ठीक है, कांस्टेंट पावर क्या था, Vm डिवाइडेड बाई 2 इंटू कॉस फाई, ठीक है, और एक आपका क्या है यहाँ पे फ्लैक्चुएटिंग पावर है, ठीक है। तो अगर आप दोनों को एक तरीके से बारी बारी देखेंगे इंडक्शन मोटर में, तो ये क्या करेगा, आपका टॉर्क जो होगा वो कभी भी स्मूथ बनने नहीं देगा, ठीक है, क्योंकि ये खुद क्या है, फ्लैक्चुएट कर रहा है डबल फ्रीक्वेंसी के हिसाब से। मतलब कह सकते हैं कि ये एक काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और ओवरऑल क्या होगा, जो टॉर्क पैदा होगा ये ओवरऑल इसके कारण होगा, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल क्या कर रहा है, ये तो नॉइज़ क्रिएट करने में, क्योंकि एक बार पॉजिटिव एक बार नेगेटिव, मतलब कोसाइन है ना, हाफ पॉजिटिव हाफ नेगेटिव। ओके, लेकिन वही 3 फेज की बात करें तो 3 फेज में भाई फ्लैक्चुएशन कभी था ही नहीं प्रेजेंट, समझ रहे बात को। ओवरऑल जो आपका नेट पावर आया, नेट पावर आपका क्या आया, Vm डिवाइडेड बाई 2 और यहाँ पे 3 और ये था आपका cos फाई, समझ रहे। लेकिन सिंगल फेज में क्या था आपका, सिंगल फेज में आपका कांस्टेंट पावर भी था और यहाँ पे फ्लैक्चुएशन भी था। ओके, तो अब आप समझिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि सिंगल फेज में अगर ये अपने आप में 100% पावर है, 100% पावर कहने मतलब कांस्टेंट पावर प्लस फ्लैक्चुएशन पावर, ओके, तो 100% पावर में से सिर्फ और सिर्फ यही पावर क्या है, रिस्पॉन्सिबल है एक तरीके से स्मूथ टॉर्क प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि इसका जब आप एवरेज निकाल रहे हैं तो ये तो खत्म हो जा रहा है ना, इसका जीरो आ जा रहा है, समझ रहे, मतलब इसके चलते आपको कभी भी नेट टॉर्क नहीं मिलने वाला है। ओके, बस ये क्या कर रहा है, एक बार इधर घुमाएगा रोटर को तो कभी इधर घुमाएगा, मतलब ये एक तरीके से वाइब्रेशन क्रिएट कर रहा है, ठीक है। लेकिन ओवरऑल जो आपका दोनों को अगर आप देखेंगे, दोनों का जब आप एवरेज देखेंगे तो ओवरऑल जो पावर होगा आपका क्या मिलेगा, कांस्टेंट ही मिलेगा। मतलब एवरेज देखेंगे तो भाई कांस्टेंट ही ना आएगा ना, स्टेडी स्टेट पॉजिटिव पावर, ठीक है। तो इसके चलते आपका क्या है, मोटर घूम रहा है। लेकिन जब दोनों को सेपरेट सेपरेट करके देख रहे हो तो ये जो पोर्शन आपका नॉइस क्रिएट करेगा, ठीक है, यानी आप कह सकते हैं 100% पावर जो है आपका सिंगल फेज में यूज़ नहीं हो रहा है, कुछ पावर जो है आपका क्या है, एक तरीके से यूँ ही वेस्ट हो जा रहा है नॉइस क्रिएट करने में। लेकिन वही 3 फेज की बात करें तो 3 फेज में ये आपका अपने आप में 100% है और इस पावर में क्या है, कोई भी फ्लैक्चुएशन नहीं है। तो ओवरऑल क्या है, ये पूरा का पूरा पावर क्या हो रहा है, एक तरीके से टॉर्क प्रोवाइड करने में चला जा रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ लिखा हुआ है कि जो आपका आउटपुट होता है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का, ये मात्र 50% ही मिलेगा आपको एज कम्पेयर टू सेम साइज के 3 फेज मोटर के साथ कंपेयर करें। आउटपुट कहने का मतलब क्या होता है, ये होता है आपका आउटपुट क्या मिलता है आपको मोटर से, मैकेनिकल पावर। तो मैकेनिकल पावर क्या होता है, टॉर्क इनटू स्पीड। और अभी आपने देखा कि टॉर्क जो है ये पावर के ऊपर डिपेंड करता है भाई, ठीक है। तो अगर आप सिंगल फेज में देखेंगे तो सिंगल फेज में सिर्फ और सिर्फ यही पावर ना आपको टॉर्क दे रहा है, समझ रहे बात को। तो सिंगल फेज में आपको ऑटोमेटिक टॉर्क ही कम हो गया, तो ऑटोमेटिक आपका स्पीड के साथ गुना कीजिएगा तो पावर भी आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन 3 फेज में क्या है, आपका ये पावर जो है इलेक्ट्रिकल पावर, ये काफ़ी लार्ज है, ठीक है। या फिर कहिए 100% का 100% पावर कहाँ यूज़ हो रहा है, टॉर्क को जनरेट करने में, ठीक है। तो 3 फेज का अगर आप पावर यहाँ पे निकालेंगे मैकेनिकल पावर, तो टॉर्क भी यहाँ पे ज़्यादा है और इसको स्पीड के साथ एक कांस्टेंट स्पीड के साथ दोनों को अगर आप घुमाइएगा, ठीक है, तो स्पीड तो दोनों जगह सेम रहेगा। मान लेते इसको भी 1000 पे घुमा रहे हैं, इसको भी 1000 RPM पे घुमा रहे हैं, तो दोनों जगह स्पीड सेम रख रहे हैं। लेकिन 3 फेज में क्या होगा, ये टॉर्क बढ़ जाएगा, तो इसको जब गुना कीजिएगा कांस्टेंट स्पीड के साथ, तो ओवरऑल आपको मैकेनिकल पावर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ज़्यादा मिलेगा। ओके, इसलिए 3 फेज इंडक्शन मोटर का जो टॉर्क होता है भाई ज़्यादा होता है, या फिर कहिए किसी भी इंडक्शन ये 3 फेज मोटर का जो टॉर्क मिलेगा वो ज़्यादा मिलेगा एज़ कम्पेयर टू सिंगल फेज मोटर से। ओके, तो फर्स्ट लाइन आपको ये समझ में आया होगा। बाकी का जो ये आपका सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ लाइन है, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। ओके, ये सब कुछ है नहीं, उसके बाद फिर हम लोग अपने स्टार्टिंग को, ये जो स्टार्टिंग मेथड है उस पर बात कर लेंगे।